तो दोस्तों चलिए मिलते हैं आज इंडिया की बियर गर्ल्स के साथ, जो बंदा कच्चे सांप को ही खा लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो ये है हमारा वो कमीना बंदा जो कि कच्चे सांप को ही खा लेते हैं। तो ये बंदा ने सबसे पहले ये सांप का चमड़े को हटा के इनको प्रोसेस कर रहे हैं। अभी ये प्रोसेस करना कंप्लीट हो गया। आप भी देख सकते हो ये कितना खतरनाक तरीके से ये सांप खा रहे हैं। तो दोस्तों तुम्हारा पास ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बता दो।